दोस्तों ये HP का 1020 प्रिंटर है जिसका मैकेनिक ख़राब था और मैकेनिक दूसरा लगा करके इसमें प्रिंट मार के चेक कर रहे हैं कैसा प्रिंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए इसको कंप्यूटर से कनेक्ट किए हैं, अब इसमें प्रिंट मार के देखते हैं। टेस्ट पेज देख सकते हैं, यहाँ पे प्रिंट ले चुका है। ये रेड लाइट एरर आ रहा है कुछ। फ्रंट कवर डोर ओपन का एरर आ रहा है। सॉरी, इसमें तो कार्ट्रिज ही नहीं है तो कहाँ से प्रिंट लेगा। कार्ट्रिज दूसरे लगाते हैं इसमें। कार्ट्रिज लगा दिए इसमें, प्रिंट मारते हैं, देखते हैं लेता है कि नहीं। अभी भी साउंड कर रहा है या प्रिंट ले रहा है। ये इसमें साउंड का प्रॉब्लम था जो मैकेनिक से था। अब देखिए अब ये प्रिंट अब ये ले रहा है टकाटक। एक दो प्रिंट और मार के देखेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंटिंग भी बढ़िया है। एक दो प्रिंट और मारते हैं इसमें। तो प्रिंट भी लेने लगा ये और साउंड भी नहीं कर रहा है। तो हमारा प्रॉब्लम जो था वो सॉल्व हो गया। अब इसको पैक करके क्लाइंट को दे देंगे। इस तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मन करे तो, ना मन करे तो मत कीजिए।